अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत होंगे, अल्लाह की ज़मान में होंगे। और जितने भी हमारे न्यू सब्सक्राइबर हैं उनका बहुत शुक्रिया, चैनल को सब्सक्राइब करने का, लाइक करने का, वीडियोस वगैरह। शौकीन जो दोस्त हैं, जो बर्ड्स का, एनिमल्स का शौक़ रखते हैं, तो उनके साथ वीडियोस वगैरह शेयर किया गया। और ये देख रहे हैं मेरा बबलू भी आया हुआ है। सलाम टैट बेहतर बड़ा है, तकड़ा है रे। और यहाँ पे जो है ना, इसमें एक चीज़ का इजाफा किया है, चोले आप देख रहे हैं, काला चना जो है इसका इजाफा किया हुआ है। और साथ में इनके साथ जौ भी मिक्स है और ज़ुर्रत भी मिक्स है। और क्या कहते हैं, कनक कहते हैं, गंदम कहते हैं, उसका दलिया भी जो है ना मौजूद है। तो ये इनको फीड करवा रहा हूँ। मुझे व्हाट्सएप पे काफ़ी दोस्तों ने मैसेजेस किए अपने बर्ड्स के हवाले से भी, और बकरियां वगैरह रखे हुए थे। तो अभी मैंने 2-3 वीडियो वगैरह दिए, तो उसमें जो है ना काफ़ी ऐसे दोस्त निकल आए हैं जो जिनके घर में बकरियां हैं। तो नस्ल वगैरह के हवाले से जो दोस्त पूछ रहे थे, तो नस्ल वगैरह मिक्स है, इसमें कोई इस तरह प्योरिटी में नहीं है, सिवाय इसके ये थोड़ा सा जो है ना जातन टच में आ रहा है, ये जो आप देख रहे हैं। और तकरीबन जो है ना छोटा देख रहे हैं, छोटा बच्चा ही है ये। इन सब में से एक ये छोटा है और एक ये छोटा है, बाकी सब बड़े हैं। चलते हैं नीचे भी जो है ना, बकरियां वगैरह जो है ना उनका भी शौक करवाते हैं आपको। पहले चलते हैं बर्ड्स की तरफ। तो बर्ड्स की सिचुएशन ये आप लोगों के सामने, और माशाल्लाह से मक्सी शफाफ ने उस तरफ दूसरे खाने में जो है ना जगह बनाना शुरू कर दिया है। और उम्मीद है कि जल्द अज जल्द जो है ना ये बच्चे और अंडों पे आ जाएंगे। बाकी जो है ना ये जो आप देख रहे हैं, ये तकरीबन 1-2 दिनों में इंशाल्लाह से इसके बच्चे निकल आएंगे। तो काफ़ी दोस्तों ने जवानों के बारे में पूछा है, तो इंशाल्लाह से जैसे ही अलहदा करेंगे फिर बात करेंगे इंशाल्लाह से जवानों के। ये देख रहे हैं, हालांकि एक ही चेन के हैं और लड़ रहे हैं। ये फ़ीमेल मुझे लग रही है और ये जो है ना मेल लग रहा है मुझे। और ये जो नस्ल है आपको रेडियो में यहाँ वहाँ बिल्कुल मिल जाएंगे, लेकिन बात होती है ब्लड लाइन और नस्ल की। काफ़ी दोस्त मुझे कॉल करते हैं कि जवाने चाहिए, तो जवाने आपको ख़ुद पता है, जो घर के संभाले हुए जवाने जो रेडी में आ जाते हैं, तो वो किसी मजबूरी के तहत निकल जाते हैं जवाने, और वहाँ से आपको इजीली और सस्ते मिल जाते हैं। तो कोशिश ये किया करें कि अगर आपके नज़र में और आपके शौक़ में जो है ना अच्छी समझ है, तभी जो है ना आप रेडी से जवाने ख़रीद के अपने शौक़ को बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर घर के जवाने चाहिए तो वो थोड़े से कॉस्टली पड़ जाते। ये जो आप जवाना देख रहे हैं, इसका जो जोड़ी वाला है वो एक्सपायर हो गया। ऊपर जितने भी हैं वो अंडों पे हैं। ये 2 जवाने माशाल्लाह से एक दूसरे को पहचानते भी हैं और साथ में ही एडजस्ट हैं, लेकिन ये दोनों जवानों में थोड़ी सी लड़ाई वगैरह है। तो ये पानी आ गया है, माशाल्लाह माशाल्लाह पानी रखते हैं यहाँ पे। और ये जवाने और ये बर्ड्स का जो है ना शौक़ थोड़ा बहुत आप लोगों को दिखा दिया है। तो इंशाल्लाह से व्यूज़ अच्छे आ रहे हैं। दोस्त कमेंट वगैरह करें, लाइक करें, तो इसी तरह लाइक करें, कमेंट करें। इंशाल्लाह से शौक़ का आप लोगों को व्यू करवाते जाऊँगा। तो चलते हैं नीचे और बकरियों को भी देखते हैं कि क्या पोजीशन है। यहाँ पे पानी वगैरह भर के रख देते हैं, फिर नीचे चलते हैं, ये जब तक अपना खुराक उठा रहे हैं। और चलते हैं थोड़ा सा वहाँ पे भी व्यू करते हैं, जो शौकीन दोस्त हमारे हैं तो उनका शौक़ कैसे चल रहा है देखते हैं। कोई इस तरह का सिस्टम मुझे तो नज़र नहीं आ रहा फ़िलहाल। नए कबूतरे डालना, काफ़ी दोस्त मैसेजेस भी करते हैं कि नए कबूतरे हम डाल रहे हैं, तो क्या जो प्रोटोकॉल है वो क्या, कैसे हम जो है ना उन्हें एडजस्ट करें। तो पिछले वीडियोज़ वगैरह में जाके आप लोग को मिल जाएंगे। और ये देखें, जो ऊपर से ये कबूतरे जो जा रहे हैं, ये पीछे का रास्ता है। ऊपर से जब भी कबूतरें ऊपर से प्रेस करें तो समझ जाएं कि ये कबूतरें अभी ताज़ा दम जो है ना तैयार हो रहे हैं, प्रेस नहीं हुए। जो कबूतरें प्रेस हो रहे होते हैं, अगर उसमें उड़ान में एक लय आप देखते हैं तो समझ जाएं कि ये जो है ना रेडी हैं। तो इनमें कबूतरें जब लग जाते हैं तो उसमें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। लेकिन अगर कबूतरें पट रहे हैं, मीन्स ये है, मतलब ये है कि ऊपर नीचे लय बराबर नहीं है, सीधे नहीं है, तो उसमें जो है ना कबूतरें आप लगा सकते हैं। उसमें इतना चांस होता है कि जो है ना 19-20 आपके और या 19-20 उसके। तो चलते हैं नीचे। ये हम नीचे आ गए हैं। यहाँ पे जो है ना सेटअप आप देख रहे हैं, यहाँ पे बड़े जो बकरियाँ हैं और बकरे हैं वो जो है ना यहाँ पे हैं। ये भी अभी जो है ना क्रॉस हो गई है, और उम्मीद इसी तरह है कि जो है ना ये गब्बन ठहर जाएगी, बिलीफ हो जाएगी। और ये भी क्रॉस हो गई है, अभी तक पता नहीं है इसका, क्योंकि ये इसके साथ ये बच्चा है। दूध की जो कमी होगी और दूध में जो चेंजिंग होगी उससे हमें पता चल जाएगी। ये वाइट और ब्लैक में जो है, ये जो है ना ईद का है हमारा। और वो जो छोटा बच्चा है वो यहाँ पे बैठा हुआ है, देख रहे हैं।
ये रेड वाले का जो है ना बेबी है, इसने डिलीवर किया है। और ये लाड़काना नस्ल के हैं दुम्बे, इसका बच्चा भी उस तरफ है। ये छोटा इसका जो है ना बच्चा है, ये जो आप देख रहे हैं मक्खी चीने में जो है। इनको थोड़ा सा साइड करते हैं। तो एक ही फीड है, इसमें थोड़ा सा जो है ना मैंने दाना थोड़ा सा ज़्यादा रखा हुआ है, क्योंकि ब्लीफ भी हैं इसमें जो क्रॉस हुए, उन्हें भी खुराक की ज़रूरत है। और दूध भी दे रहे हैं, 2 बकरियां दूध, 3, एक वो जो है ना दुम्बी भी है लाड़काना वाला वो, और ये 2 बकरियां, एक ये ब्लैक एंड वाइट और एक ये जो रेड में है, ये दोनों दूध दे रहे हैं। तो उनके लिए जो है ना थोड़ा सा दाना थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। जो ऊपर वाले बकरियों के बच्चे, उनमें थोड़ा सा जो है ना मैंने रोका हुआ है दाना वगैरह। तो फ़िलहाल मैं इजाज़त चाहता हूँ, इंशाल्लाह से नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।